नमस्कार, मैं डॉक्टर नवनीत वर्मा, ईएनटी सर्जन, गाज़ियाबाद संजय नगर में पिछले 7-8 सालों से प्रैक्टिस कर रहा हूँ। मैं आज आपको खर्राटा, जिसको स्नोरिंग हम बोलते हैं, इस विषय पर कुछ मोटी जानकारियाँ दूँगा, जो आपको निश्चित रूप से मददगार साबित होंगी। स्नोरिंग या खर्राटा जो होता है, इसका मुख्य कारण यह होता है कि आप ऐसा समझिए, ये हमारी ओरल कैविटी है। ये मुंह है, ये आप देखते हैं जिसको हम यूवला कहते हैं, और यहाँ टॉन्सिल होते हैं। ये जीभ का पीछे वाला हिस्सा है। आपने देखा होगा, अगर हम किसी वेसल से फूंक मारते हैं तो वो वेसल छोटी होती है, और जब हम तेज़ी से फूंक मारते हैं तो उसमें से आवाज़ आती है। सेम प्रक्रिया यहाँ होती है। जब ये हिस्सा हमारा तालू, हमारी जीभ का पिछला हिस्सा, हमारे टॉन्सिल वाला एरिया जो नॉर्मल होना चाहिए उससे छोटा हो जाता है, तो जो भी हम सांस लेंगे उससे आवाज़ आएगी, जो स्नोरिंग के रूप में या खर्राटे के रूप में जानी जाती है। जब व्यक्ति का वजन बढ़ा हुआ होता है, इसकी मसल्स मोटी हो जाती हैं, तो उसके कारण ये रास्ता छोटा हो जाता है। जब कमर के पीठ के बल व्यक्ति लेटता है, तो जो हमारा तालू है, जीभ का मोटा हिस्सा है, वो ऊपर से आकर इस तरह से मिल जाता है, तो रास्ता कम हो जाता है। और जब हम सांस छोड़ते हैं, सांस लेते हैं, तो ये एक छोटे हिस्से से हवा को गुजरना पड़ता है, जिसके कारण हमको आवाज़ सुनाई देती है। इसको हम स्नोरिंग कहते हैं। देखिए, इसकी डायग्नोसिस करना, तो ये क्लिनिकल डायग्नोसिस है। आपको खुद पता चलेगा व्यक्ति सो रहा है तो उसको खर्राटा आ रहा है। नाक से चूँकि हम सांस लेते हैं, नाक से अगर हम सांस लेते हैं तो नाक की हड्डी अगर टेढ़ी है तो जो भी हवा जाएगी वो टकराती हुई जाती है, और उसके कारण भी खर्राटा जो है एक फैक्टर है, वो भी खर्राटा डेवलप होता है। आखिर हम इससे कैसे बच सकते हैं? इससे हम ऐसे बच सकते हैं, जो इसके कारण हैं हम उनको हटाएं। जैसे कि अगर वज़न बढ़ा हुआ है तो हम हर हाल में किसी भी तरह से अपना वज़न घटाएंगे। उसका तरीका यही है कि हम अपने खान-पान, जीवन शैली में बदलाव करें एवं वज़न को घटाएं। वज़न को घटाने से हमारी जो मांसपेशियां जो मोटी हो गई थी, वो कम हो जाती हैं, तो उससे हमें निश्चित रूप से राहत मिलती है। दूसरे, अगर हम बहुत ज़्यादा इस समस्या से पीड़ित हैं, तो एक पोस्चरल चेंज भी होता है। सोते समय अगर एक पिंग पोंग बॉल जैसे बहुत हल्की बॉल होती है, उसको हम एक पट्टी बांधें और पट्टी बांध के कमर के बैक में बांध दें, तो हम पट नहीं लेटेंगे। जब हम बिल्कुल पीठ के बल लेटते हैं, उस समय खर्राटा ज़्यादा आता है। जब हम साइड में लेटते हैं, अब हम ऐसे लेटे हुए हैं तो ये ऐसे मिलेगी, तो रास्ता कम हो गया। अगर हम पट लेटे, यानी हम साइड के बल लेट गए, तो जो भी त्वचा यहाँ से ऐसे मिल रही थी वो साइड में लटकेगी, तो ऊपर का हिस्सा खुला रहेगा, तो उसके कारण जो है हवा आती जाती रहेगी और खर्राटा कम होगा। चूँकि खर्राटे से रास्ता कम हो जाने के कारण हवा हमारे शरीर में कम जाती है और ऑक्सीजन हमारे खून में कम मिश्रित हो पाती है, इसलिए जब व्यक्ति सोता रहता है तो उसके दिमाग को ऑक्सीजन की काफ़ी कम मात्रा मिलती है। इसके कारण वो जग जाता है, उसके कारण उसे डरावने सपने आते हैं, उसके कारण उसे मृत्यु का भय लगने लगता है। तो ऑक्सीजन की कमी ना हो पाए, इसको हम एपनिया, स्लीप एपनिया कहते हैं। तो स्लीप एपनिया में ऐसे स्पेल आते हैं, थोड़ी-थोड़ी देर पर व्यक्ति उठ जाएगा, जैसे ही उसको ऑक्सीजन की कमी, उठ जाएगा। और वेक अवस्था में, यानी जगी हुई अवस्था में, मसल्स चूँकि काम करने लगती है, तो जो शिथिल होकर नीचे लटक गई थी वो ऊपर उठ जाती है। इसलिए जगी हुई अवस्था में रास्ता खुल जाता है, और सोने की अवस्था में चूँकि वो शिथिल हो जाती है तो नीचे चली जाती है मसल्स, तो इसलिए वो छोटा हो जाता है। तो वज़न कम करना। दूसरे, जिनको एलर्जीज़ है, तो एलर्जी में नाक की जो त्वचा है वो, और जो गले की त्वचा है उसके नीचे सूजन के कारण भी रास्ता छोटा होता है। अगर एलर्जी वाले पेशेंट हैं तो उनको नेज़ल स्टेरॉइड स्प्रेज देते हैं हम, उससे वो रास्ता रात को सोने से पहले अगर लगा लिया जाए तो नैरो नहीं होता, और ये समस्या से हमको निजात मिलती है। इसके बावजूद भी अगर इन दवाओं से और वज़न कम करने से भी आपकी समस्या कम नहीं हो रही है, तो इसमें बहुत तरह की सर्जरियाँ होती हैं, जिसमें तालू के बढ़े हुए मांस को काट दिया जाता है, उसको छोटा किया जाता है, या अगर जीभ का पिछला हिस्सा भी बहुत मोटा हो गया तो उसके भी लेयर्स को हटाया जाता है। उसको हम नॉर्मल सर्जरी की तरह से भी हटा सकते हैं, उसमें हम लेज़र विधि से भी हटा सकते हैं, मगर सर्जरी ही लास्ट ऑप्शन नहीं होता है, क्योंकि अगर हम सर्जरी करके उसको चाहते हैं कि ये हट जाए और हमको राहत मिल जाएगी, और आप वेट फिर भी नहीं घटा रहे हैं, तो आप ये समझिए आपने एक्स्ट्रा मांस को हटाया और कुछ दिन में हम फिर से उसको गेन कर लेंगे। तो इसका सबसे अच्छा तरीका तो जीवन शैली में बदलाव करके और अपने वज़न को कम करके ही है।
अगर नहीं होता है तो उस अवस्था में हमको सर्जरी की तरफ भी जाना पड़ सकता है। पर ये है हमारे जीवन शैली के बदलाव की वजह से। अगर हम नियमित रूप से, संयमित रूप से अपना खान-पान रखेंगे, हम तनाव कम लेंगे, अगर हम अल्कोहल और स्मोकिंग नहीं लेंगे, तो हम निश्चित रूप से इस खर्राटे की समस्या से नहीं जूझेंगे। तो व्यूअर्स, आपको ये वीडियोस कैसे लगे? मुझे लगता है आपको इससे अच्छी जानकारी मिली होगी। अगर आपको ये मेरे वीडियोस पसंद आएँ तो आप प्लीज़ लाइक कीजिए, चैनल को सब्सक्राइब कीजिए और हम पुनः नए टॉपिक्स लेकर आपके सामने ज़रूर प्रस्तुत होंगे। धन्यवाद।